घर तो सभी बनाते हैं बट पार्क फेसिंग घर लकी लोगों को ही मिलता है। हेलो एवरीवन, मैं लेके आया हूँ अंचल जोशान सिटी सेक्टर 5 वेद व्यासपुरी में NH58 के पास 128 स्क्वायर मीटर का प्लॉट, पार्क फेसिंग विद 8 मीटर फ्रंट एंड 16 मीटर डेप्थ। इमेजिन हैविंग अ मॉर्निंग कॉफी इन योर बालकनी सराउंडेड बाई नेचर्स ब्यूटी। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे सिर्फ 7 मिनट की ड्राइव पे है एंड ऑल द प्रीमियम फैसिलिटीज आर प्रेजेंट इन द कॉलोनी। सिंगल गेटेड सिक्योर्ड कॉलोनी है एंड फ्यूचर प्लानिंग के लिए सबसे बेस्ट लोकेशन है। फॉर मोर डिटेल कॉन्टैक्ट मी ऑन द गिवन नंबर।